میلاد زیادہ پرانے وقتوں کی بات نہیں، جب کبھی فضا میں لال آندھی چلا کرتی تھی تو آسمان کا رنگ سرخ ہو جایا کرتا تھا۔ اس وقت کے بڑے بوڑھے یہ کہا کرتے تھے کہ آج کہیں نہ کہیں کسی بے گناہ کا قتل ضرور ہوا ہے، مگر میلاد اب تو پورا ملک قتل و غارت کی منڈی بنا ہوا ہے۔ اس مجرم کو ہی دیکھیے اور اس کے بھیانک جرم پر نگاہ ڈالیے۔ اس کا کیا ہوا جرم قانون، تاریخ اور انصاف کی کسی کتاب میں نہیں ملتا۔ میلاد، اس کا جرم اس ہندا سے بھی بدتر ہے جس نے حضرت حمزہ کا کلیجہ چبا لیا تھا۔ اس لیے یہ آج کے دور کی وہ ہندا ہے جس نے اپنے ہی کلیجے کو چبا لیا۔ نہیں چڑھانا اس کا اطلاع کو تختہ دار پر، نہیں مارنا ہمیں اس کو آسان موت سے۔ میلاد، آج اپنے انصاف کا نیا فیصلہ سنائیے کہ باندھ دیا جائے اس قاتل کو شہر کے کسی چوک میں، اور حکم دیا جائے ان ماؤں کو جن کے سر شرم سے چھپ گئے ہیں کہ سنسار کر دیں اسے۔ مجھے سنسار کر دیا جائے اس لیے کہ میں قاتل ہوں، ہوں میں قاتل۔ لیکن جج صاحب، اس قاتل سے یہ تو پوچھا جائے کہ میں نے قتل کیوں کیا۔ عدالت تم سے پوچھتی ہے کہ تم نے یہ قتل کیوں کیا۔ قتل کیے بھی جاتے ہیں اور قتل ہو بھی جاتے ہیں جج صاحب، لیکن یہ قتل میں نے کیوں کیا؟ سنیے، کیوں جلا دیا سلم کو؟ کیونکہ اس دنیا کا نظام چور، ڈاکو اور لٹیرا سے چل رہا ہے۔ فرید، اس ماں نے دودھ تو تجھے بھی تیرے دونوں بھائیوں جتنا ہی پلایا تھا، پھر تیری زندگی پر میرے دودھ کی تاثیر کا اثر کیوں نہیں ہوا بیٹے؟ ان کیڑے مکوڑوں کا انجام بھی ایک دن تیرے سامنے آ جائے گا ماں، لیکن میں اس عمر میں کسی ویران قبر کے قطبے کی تحریر بننے سے پہلے تجھے اپنی تقدیر خود بنا کر دکھاؤں گا، چور، ڈاکو، لٹیرا بن کر دکھاؤں گا، دولت کا بہت تاج محل دکھاؤں گا کہ اس کی بلندی دیکھتے دیکھتے تیری آنکھوں کی بینائی تیرا ساتھ چھوڑ جائے۔ بھائی رکو، پیچھے سے آواز نہ دو فیصل۔ جرم کے راستے پر پہلا قدم اٹھاتے ہی اگر سزا کی سولی پر چڑھ گیا تو ہمیں تانے دے دے کر مار ہی ڈالے گا۔ خمیر سے بنے ہوئے مٹی کے پتلے دان ہے تو، اور یہ تیرے جسم پر مکڑی سے بنا ہوا یہ جال کیسا ہے؟ میرا چہرہ تیرے خون کا ماضی ہے، اور یہ جال میرا حال۔ دولت سب سے پہلے چہروں کی پہچان چھین لیتی ہے، اس لیے سن، میں رشتے میں تیرا بھتیجا ہوں اور تو رشتے میں میرا چچا۔ برسوں بعد آنے والے اس فرید کو پہچان چکا ہے تو پھر یہ بھی سن، پیدائش سے لے کر آج تک میں غربت کی دلدل میں گھومتا رہا ہوں
और तू दौलत की बुलंदियों पर चूमता रहा है। नहीं देखे जाते मुझसे मेरी जिंदगी के जिल्लत, तोड़ दे मुझसे लिपटे हुए मेरे बदनसीबी के ये जाल, छीन ले मुझसे मेरी गुर्बत और बिठा दे मुझे भी दौलत के उस मीनार पर जहां आज की दुनिया के बेबस इंसानों को मैं कीड़े मकोड़ों की तरह रिंगता हुआ देखूं। मैं पत्थर को हाथ लगाऊं तो सोना बन जाए, लेकिन मैं तुझे हाथ नहीं लगाऊंगा, सिर्फ तारीख का पड़ा हुआ वो सबक सुनाऊंगा, वो सबक जिसने मुझ जैसे पत्थर को पास बना दिया। तो फिर जल्दी सुनाओ वो सबक। नहीं तो फिर गौर से सुन। सकंदर आजम आया, खून बहा, चंगेज खान आया, खून बहा, हराकू खान आया, खून बहा, हर शीश महल की बुनियादों में खून, हर ताज महल की बुनियादों में खून, हर मुल्क की बुनियादों में खून, सोना उगलने वाली जमीन की छाती में खून, पत्थर उगलने वाली बंजर जमीन की छाती में भी खून। हर हुक्मरान का आइन खून, मंशूर खून, मैं जिधर देखता हूं खून ही खून। बस मुझे सिर्फ यह बताओ कि करना है किसका खून। अरे ये आप क्या कर रहे हैं, अपनी उम्र तो देखें। आपकी रीढ़ की हड्डी में पहले ही तकलीफ है, पोते को अगर इसी तरह सैर करवाते रहेंगे तो दर्द और भी बढ़ सकता है। बेगम, सोते वक्त अपनी दौलत और जागते वक्त अपनी पीठ पे अपने पोते की सवारी में ही सेठ करीम की जवानी। कौन हो तुम? अभी तक तो बेनाम हूं मैं, लेकिन शायद तेरी और तेरे खानदान की मौत के बाद इस शहर में बड़ा नाम होगा मेरा। लेकिन हमसे तुम्हारी दुश्मनी क्या है? सिर्फ तुम्हारी दौलत से दोस्ती है बस। नहीं नहीं, हमारी सारी दौलत ले ले, लेकिन इस बच्चे की जान बख्श दे। मुझे खाली दौलत नहीं चाहिए, खून में भीगी हुई दौलत चाहिए, खून में भीगी हुई दौलत, यही है मेरे उस्ताद का पैगाम और यही है मेरा पैगाम। ये देख माँ, ये देख, इसका नाम है मिस्टर डॉलर। खुदा को सजदा करने वाले मुल्कों की आवाम अब इसको सजदा करती है।
खुशियां मना खुशियां। अब ये महलों से चलता हुआ तेरी इस झोपड़ी में भी आ गया है, और आज मैं इस मिस्टर डॉलर, दुनिया की सबसे बड़ी करेंसी, दुनिया की सबसे बड़ी ताकत और सबसे बड़ी दौलत को तेरे कदमों की जन्नत पर फेंकता हूं। ये सब कुछ करने से पहले शायद तू रिस्क के हलाल से कमाने वाली अपनी मां के हाथों के छालों को भूल गया है, बहन का लाड, भाइयों का प्यार भूल गया है, वतन पे शहीद होने वाले अपने बाप की शहादत को भूल गया है, हर एक बेवा मां के सपनों को भूल गया है जो जो तुझे कर्नल और जर्नल के रूप में देखना चाहती थी। यही है मेरी दौलत, यही है। नहीं, नहीं, झूठ कह रही है तू, ये नहीं है तेरी दौलत, किर्ची किर्ची बन के टूटते हुए सब पे है तेरा बैंक बैलेंस, ये आंसू, ये है तेरा बैंक बैलेंस, दिन रात मौत की आरजू, यही है तेरा बैंक बैलेंस। अरे बदबख्त, आज गौर से सुन, क्या है मेरा बैंक बैलेंस? खाने खुदा है मेरा बैंक बैलेंस, खुदा के हजूर में सजदे करना है मेरा बैंक बैलेंस, करबला की खाक से प्यार मेरा बैंक बैलेंस, अहले बैत से मोहब्बत मेरा बैंक बैलेंस, अल्लाह की ताकत मेरा बैंक बैलेंस, रसूल की अतात मेरा बैंक बैलेंस, कुरान पर ईमान मेरा बैंक बैलेंस, ला इलाहा इल्लल्लाह का वर्द मेरा बैंक बैलेंस। अरे ठोकर मारती हूं मैं तेरे इस मिस्टर डॉलर को, जो हुकूमत तो खरीद सकता है लेकिन कौम की माई नहीं। इसलिए कि मुसलमान माएं सिर्फ खुदा को सजदा करती हैं, तेरे मिस्टर डॉलर को नहीं। अरे बदबख्त, अगर तेरा ये मिस्टर डॉलर इन माओं के कदमों के नीचे चांदी की जाय नमाज और सोने का खाना काबा भी बना दे तो ये माएं फिर भी तेरे मनहूस मिस्टर डॉलर को सजदा नहीं करेंगी, नहीं करेंगी, नहीं करेंगी। चला जा यहां से, मैं कहती हूं चला जा यहां से, मैं इस दलील से तेरे कदमों के निशानों को अपने आंसुओं से धोकर अपने घर को पाक कर लूंगी। चला जा यहां से, चला जा, चला जा मनहूस, चला जा यहां से। आजादी मुबारक, ये थी मिस्टर डॉलर की ताकत, लेकिन तुमने अभी तक कामयाबी की सीढ़ी के पहले जीने पर कदम रखा है। दूसरा जीना सेठ करीम की अमेरिका प्रेट पोती की चीर फाड़ है, जिसकी कटवाई हुई FIR तुम्हारे गले का धंधा बन सकती है। तो फिर मेरी जिंदगी से खेलने वाली आज मेरे फौलादी हाथों की आग में झुलस कर मोम बनकर पिघल जाएगी। उठ, अपने खानदान की कब्रों की गिनती करने के बाद भी तू अपना अंजाम भूल गई। अब देख तेरी इज्जत की चीर फाड़, पूरा शहर देखेगा, पूरा शहर देखेगा, पूरा शहर देखेगा।
درندے، ارے اپنے شہید باپ کا لہو تو تُو نے جلا ہی ڈالا تھا، آج اپنی بے غیرتی اور درندگی کا روپ دکھا کر ایک ماں کا دودھ بھی جلا ڈالا۔ ماں مت کہہ مجھے ماں، کاش وہ کوکھ ہی جل جاتی جس نے تجھے پیدا کر کے ماں کے مقدس رتبے کی توہین کی ہے۔ تو پھر ابھی اپنی آنکھوں میں نفرت کے شعلے بجھا دے ماں، پہلے مجھے اپنی ہوس کی آگ میں ایک امیر لڑکی کی عزت کو راکھ کر لینے دے۔ بے غیرت، عزت کا کوئی مذہب، کوئی ساتھ، کوئی نسل، کوئی قوم نہیں ہوتی، ارے عزت صرف عزت ہوتی ہے، چاہے وہ کسی امیر کی ہو، چاہے کسی غریب کی۔ جھوٹ جھوٹ جھوٹ، یہ سب جھوٹ ہے ماں، یہ سب جھوٹ ہے۔ میں اب صرف دولت کی طاقت پر یقین رکھتا ہوں، جو میرا دین، مذہب، ایمان اور آج کے دور کا خدا ہے۔ نہیں نہیں نہیں، تو ایک ہی سانس میں مسلمان سے دہریہ بن گیا ہے۔ دولت کی اس بھیڑ میں گم ہو کر تو لا الہ الا اللہ کے کلمے کی اس گونج کو بھی بھول گیا ہے جس کی آواز پیدا ہوتے ہی تیرے کانوں نے سنی تھی۔ ہاں ہاں ہاں، میں دہریہ ہوں، مگر اب دیکھ بارود کی آگ میں جلتی سلگتی یہ ناگن، جس میں تیری رگوں میں ایک بیٹے کے خلاف نفرت کا زہر گھولا ہے، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ارے بدبخت، دہریہ بن کر تو واجب القتل تو پہلے ہی ہو گیا تھا، اب اس بیٹی کا خون کرنے کے بعد تیری موت اس ماں کے لیے حج اصغر نہیں، حج اکبر ہوگا۔ وکیل صاحب، اب مجھے اپنے بیٹے کا کلیجہ چبانے والی قاتلہ کہیں یا ہندا سے بھی بدتر، لیکن میں پھر بھی یہی کہوں گی کہ مجھے اپنے جرم پر فخر ہے۔ جانتی ہو کہ تمہارا یہ اعتراف جرم، جج صاحب، پھانسی کا پھندا پھولوں کا ہار بن کر میری آنکھوں کے سامنے جھول رہا ہے۔ غازی علم دین شہید نے گستاخ رسول مار کر جنت پائی، میں نے منکر خدا مار کر جنت کمائی، ایک دہریہ ایک قاتل کو آپ جیسے ایک معزز جج نے بائیس سخت بری کر دیا، شاید طاقت کی اس بڑی کرسی پر بیٹھ کر مسٹر ڈالر کا حکم مان کر، جس کے ایک اشارے پر ہر چھوٹی بڑی کرسی تھوم جاتی ہے، نشے میں جھوم جاتی ہے اور مسٹر ڈالر کو چونتی ہے چونتی ہے۔ ملوٹ، یہ عورت عدالت کی توہین کر رہی ہے۔ کرنے دو، انسان میں سچائی سننے کی ہمت ہو تو سچائی کا زہر بھی شہد لگتا ہے۔ جج صاحب، سچ کی آگ میں میں نے اپنا گھر جلا کر ان ماں کو سبق دیا ہے جو اپنے بیٹوں کے ہاتھ میں پکڑی دولت دے کر ان کا ماتھا چوم لیتی ہے۔ وہ یہ نہیں جانتی کہ جب بیٹا اپنے گھر کی غربت دور کرنے کے لیے جرم کی دنیا میں پہلا قدم رکھتا ہے تو اس کی انگلی تھام لیتا ہے قانون، اسے چور ڈاکو بنا دیتا ہے اور پھر ماؤں کے انہی چور ڈاکو اور لٹیروں کی طاقت سے کسی کو ایم پی اے اور کسی کو ایم این اے بنا دیتا ہے یہ قانون، اور پھر وہی بیٹا
जब खौफ और दहशत की अलामत बन जाता है तो उसे गोली से उड़ा देता है कानून। जज साहब, बुलाइए पुलिस मुकाबलों में माओ के बेटों को मारकर तमगे से जाने वाले सरकारियों को। कत्लो गारत की खबरें सजाकर अखबार बेचने वाले प्रेस के खिलाड़ियों को, अमन के गीत गाने वाले टीवी के दरबारियों को। आज एक शहीद की बेवा, एक मां बताएगी उनको कि इस मुल्क को 56 वर्षों में कुर्सी ने बचाया है या कानून ने, आईन ने बचाया है ना दस्तूर ने। इस डूबते हुए कौम को सिर्फ मां बचा सकती हैं, इसलिए कि अगर हर मां जुर्म के रास्ते पर भागने वाले बेटे को पहले ही कदम पर अपने हाथों खत्म कर दे तो फिर किसी घर में कोई गयासा, कोई नेक सुखिया, कोई आतिफ चौधरी पैदा ना हो और फिर किसी मां को 20 बरस बाद अपने जवान जग्गे की लाश पर मातम ना करना पड़े। जज साहब, मैंने तो अपना बेटा मारकर उसके खून से एक चराग रोशन कर दिया है। देखना ये है कि इस मुल्क को जुर्म के अंधेरों से निकालने के लिए मेरी कौम की माए कितने चराग रोशन करती है। जज साहब, अब चढ़ा दीजिए मुझे तख्तादार पर या संसार कर दीजिए शहर के किसी भी चौक में, लेकिन मरते दम तक मेरी जुबान पर एक ही पैगाम होगा। तुम कौम की मां हो, सोचो जरा, औरत से हमें ये कहना है, औलाद तुम्हारी दौलत है। मैं तुम जैसी अजीम मां को सलाम करता हूं। तुमने अपने खून से वो चिराग रोशन किया है, इस कौम को वो रास्ता दिखाया है जो बदकिस्मती से कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के बाद हमारा कोई लीडर हमें ना दिखा सका। वो अंग्रेज की हुकूमत थी जिसने गुस्ताख रसूल को जहन्नुम वासिल करने वाले गाजी इलमदीन शहीद को तख्तेदार पर चढ़ा दिया था। लेकिन ये मुसलमानों का मुल्क है, ये इस्लामी रियासत है, ये अदालत तुम्हें सच्चाई की शमा रोशन करने की नेकी पर बाइज्जत बरी करती है। My son. Oh, come on, Dad. ये क्या हो रहा है? Oh, Dad, dance हो रहा है। आप भी मस्त enjoy करें ना। अच्छा अच्छा अच्छा। भाई हम भी यही सोच रहे थे कि हमारा अखलौता और लाडला बेटा अपने इम्तिहान की ये तैयारी कैसी कर रहा है? Oh, Dad, आपकी ताकत और दबदबा सलामत रहे। इम्तिहान की तैयारी तो गरीबों की औलाद किया करती है, अमीर तो हमेशा अज़ल से फर्स्ट ही है और फर्स्ट ही रहेगा। वेरी गुड माई सन, एंजॉय द सेम। थैंक्स डैड। ओके ओके डैड, बाय। अच्छा तो नौबत यहां तक आन पहुंची, जिस कॉलेज को तुम बिकने घाट समझते थे और आज मेरे घर तक आन पहुंचे हो। तुम शायद ऐनक लगाकर आंखें रखने वाले एक कम थे प्रिंसिपल। जानते नहीं प्रिंसिपल कि मेरा ये दोस्त इस शहर के जावट डिप्टी का बेटा है
हमारा ये गैंग लीडर नोमी इस मुल्क में इकतदार की कुर्सी पर बैठने वाले सुप्रा का बेटा है। वो बात करो जिसे करने के लिए तुम मुझे अपने बापों के अहदे और मत में बता रहे हो। तो सुनो प्रिंसिपल, हमें कॉलेज में शुरू होने वाले उस इम्तिहान के सब पर्चे चाहिए जो कल शुरू होने वाला है। ये मेरा घर है, तुम्हारे बाप की असेंबली नहीं जहां मेंबर बेचे और खरीदे जाते हैं। तुम्हारी जुबान पर मेरे बाप की ये तोहीन। उठो प्रिंसिपल, बच्चों की बात मान लेते तो अच्छा ही था। तुम जानते नहीं ये कौन है? जानता हूँ और ये भी जानता हूँ कि रोटी अजल से दौलतमंद की है और अब तक दौलतमंद ही इसके मालिक रहेंगे, दौलतमंद ही इसके मालिक रहेंगे। तुमने ठीक कहा प्रिंसिपल, क्यों अपनी रोजी के पीछे पड़े हो? क्या किसी फुटपाथ पर अखबार बेचोगे? किसी इंसान की खबर उसकी तकदीर से ज्यादा किसी को मालूम नहीं। मैं मिस्टर सुप्रा तुम्हारे बेटे और तुम्हारे बेटे के इन दोस्तों को अभी कॉलेज जाकर निकालने का हुक्मनामा जारी करता हूँ। डिप्टी, निकालने का हुक्मनामा जारी करता हूँ। प्रिंसिपल को कॉलेज अपनी सीट पर पहुंचने से पहले यह हुक्मनामा मिल चुका होगा कि उसे कॉलेज से निकाला जा चुका है। किया है तुमने इस दुनिया के सबसे बड़े कातिलों का कत्ल, जिन्होंने इस कराहे अर्ज का खून कर दिया। आओ मेरे साथ, शायद मरने वाले अभी आखिरी सांसें ले रहे हो। ये टैंक, ये तोपे, ये जंगी जहाज, ये असले के ढेर, ये है गरीब कौमों की आवाम के वो कातिल जिन्होंने गरीबों के मुंह से रोटी का नवाला छीन लिया। गरीब मुल्कों पर हुकूमत करने वाले सुपर पावर के नए ना खुदा बुश, बुश खुद ही बारूद की दुकान सजाकर असले पर पाबंदी का नारा, सीटी पीटी का ढोंग रचाने वाले, तुमने गरीब आवाम के गलों में कर्जों का फंदा डालकर उसे वर्ल्ड बैंक के तख्ते दाल पर चढ़ा दिया। ए वाजपेयी, कश्मीर का बहाना बनाकर अपनी पूरी गरीब कौम का लहू पेश कर बारूद की आग खरीदने वाले कल पूछेगा तुझसे तेरा वो राम कि तूने इंसान के लिए रोटी महंगी मगर गरीब की जिंदगी मुट्ठी भर अनाज से सस्ती क्यों कर दी। कल फेंकेगा मेरा खुदा तुझे उस दोजख में जिससे दोजख की आग भी पनाह मांगेगी। देखो इसे गौर से देखो, इसे भी इंसान कहते हैं लेकिन असले की दौड़ और जंगी जनून के स्याही चूस नहीं। इसकी रगों से बाप का खून और मां का दूध निचोड़ कर इसे हड्डियों का ढांचा बना दिया है। ए सरमायादारों, जमीन के ना खुदाओ, गरीब कौमों के अन्नदाताओं,
खुदा ने तुमको इस कायनात की सबसे बड़ी सौगात, सबसे बड़ा इनाम, सबसे बड़ा तोहफा दिया, गरीब। हाय गरीब, वो गरीब जो तुम्हारी दौलत का पहरेदार, वो गरीब जो तुम्हारे महलों का गुलाम, वो गरीब जो तुम पर अपनी जान दे दे, वो गरीब जिसको तुमने खिलौना बना दिया, वो गरीब जिसको जब जी चाह मसला कुचला, वो गरीब जिसको जब चाह दुत्कार दिया, वो गरीब जिसे चाहो जलाल की खातिर असलहे का ईंधन बना दिया, वो गरीब जिसकी सात सात पुश्तों को असलहे की खातिर गिरवी रख दिया। काश तुम जान जाओ कि इथोपिया की सिसकती, बोस्निया की तड़पती और एशिया की भूखी आवाम को असला नहीं, सिर्फ रोटी चाहिए, सिर्फ रोटी। ये तो कोई मुझे पागल लगता है। हाँ हाँ मैं पागल हूं, हूं मैं पागल। इसलिए मुफलसी हुस्ने लताफत को मिटा देती है और भूख आदाब के सांचों में नहीं ढल सकती। सुन, जब भी कोई भूखा भूख से पागल होकर रोटी मांगता है तो उस भूखे को इंकलाबी का नाम देकर गोली मार दी जाती है। गोली चलती है तो सरकार आती है, सरकार आती है तो हर तरफ एक ही पुकार आती है कि मेरे मुल्क का हुक्मरान कोई इंसान नहीं, हुक्मरान है तो सिर्फ रोटी, गोली और सरकार। जानते हैं कि पिछली हुकूमत ने IMF और वर्ल्ड बैंक से जो कर्जा लिया था। भलाई शहर और तेरे बच्चे मरण और तू ही पिछली हुकूमत पा छड़ी। सुभान अल्लाह बहुत अच्छे। मैं क्या पंडा ए दस IMF कौन है? सुन उस्ताद, IMF आई मौत फकीर दी। नहीं मर गया, नहीं मर गया, नहीं मर गया। आप तकलीफ क्यों करना उस्ताद, मैनू हुक्म कर। स्पेशल फ्रेश। मैं क्या वर्ल्ड बैंक कौन है? वर्ल्ड बैंक आहो गरीब कौम दे बैंकां दा जवाई है जिन्हें हर गरीब मुल्क दी रोटी मुकाई है। स्पेशल फ्रेश। इन कर्जों की अदायगी के लिए वतन अजीज को फिर कौम की कुर्बानी की जरूरत आन पड़ी है। मरे नु ना मार। 47 कुर्बान, 65 कुर्बान, 71 कुर्बान, ओ तो हर साल कुर्बान। हुण ते साडे पिंडियां चो लहू दी थां हवा निकलण दी। ते बेटा तू पैसे रे दुकान खोल ले। लिहाजा मजबूरन
IMF और वर्ल्ड बैंक की शरायत को मानते हुए बिजली, सुई गैस और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा करना पड़ रहा है। ये क्यों नहीं कहते कि ये गरीब की जिंदगी सस्ती और मौत आसान करने का ऐलान है। ये बजट भूखे को बेबस, बेबस को बेहस और बेहस को बेइज्जत करके बेमौत मारने का ऐलान है। हाँ हाँ, नहीं, हम नहीं मानते ऐसे बजट को, नहीं मानते। हाँ हाँ, हम नहीं मानते ऐसे कानून को, ऐसे दस्तूर को, ऐसी सुबह बेनूर को, हम नहीं मानते, नहीं मानते। हाँ बेटे जहांगीर, माँ आज तेरी आंखों से आंसू अपने बेटे को कत्ल करने पर निकले हैं या इन गरीबों की बेबसी पर? वो तो दुश्मन था जिसे अपने हाथों मार डाला, ये आंसू तो उन गरीबों की तकदीर पर निकले हैं जो हर साल इसी महीने इसी दिन जुल्म की भट्टी में तैयार होने वाले बजट की तलवार से जिबा किए जाते हैं। हमेशा चेहरे बदलते हैं, निजाम नहीं बदलता। यही तो मैं कह रहा हूं मां, यही तो मैं कह रहा हूं कि क्या यह जमीन इसीलिए नाज उगलती है कि मखलूक खुदा सिसक सिसक कर मर जाए? अल्लामा इकबाल ने कहा था कि उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, उम्रा के दरो दीवार हिला दो। जंग का मैदान अब बदल चुका है बेटे, जंग अब सरहद पार खड़े बनिए से नहीं, जंग जुल्म के उन सौदागरों से होगी, उन सरमायादारों से होगी जो रोटी के बदले गोली और गोली की ताकत पर सरकार चला रहे हैं, इस मुल्क को जिंदा लाशों का कब्रिस्तान बना रहे हैं। मौला खुश रखे तो फिर मारो की है? सारे नारे में कोई नारा, रोटी चोर मुर्दाबाद, रोटी चोर मुर्दाबाद, रोटी चोर मुर्दाबाद, कमजोर होता है। आगे बढ़ो, रुक जाओ वरना मैं गोली का ऑर्डर कर दूंगा। आज तुम्हें ये लाशें गिराना होंगी, अगर ये गिर गई तो हर चीज के भाव गिर जाएंगे, रोटी सस्ती हो जाएगी। आओ भाइयों कदम बढ़ाओ। यार फायर, अगर इस दुनिया में जीना चाहते हो तो अपनी जबानों को ताले लगा लो, अपनी जबानों को ताले लगा लो। माँ रोटी रोटी इसे भी गोली मार दो। रोटी छीन कर गोली मारने वाली सरकार जब इसकी मौत का मुआवजा मांगेगी, तो ये दो बच्चे भी पल लेंगे, बाकी दो बच्चे भी पल लेंगे। देख ले डिप्टी, ये वही रोटी है जिसके लिए एक माँ अपने लखते जिगर के लिए गोली मांगती है। ये दीवाना है, ये जनूनी पूरे मुल्क में आग लगा देगा, गिरफ्तार कर लो इसे। योर ऑनर,
इस शख्स ने अपनी बागियाना तकरीर से कानून को हाथ में लेने की कोशिश की है, लिहाजा इसे इबरतनाक सजा दी जाए ताकि आवाम के लाखों वोटों से मुल्क के मुकद्दस तरीन इदारे असेंबली में पहुंचने वाले किसी असेंबली मेंबर की जिंदगी से न खेला जा सके। कौन सी असेंबली माय लॉर्ड, कौन सी असेंबली जहां करोड़ों आवाम की जानो माल और इज्जत को बर्बाद करने के लिए नया से नया कानून बनता है, जहां भूखी आवाम से रोटी छीनने के लिए हर रोज नया आईन। कौन सी असेंबली माय लॉर्ड, कौन सी असेंबली? पढ़े लिखे मालूम होते हो, जानते हो इस दुनिया का सबसे पहला जुर्म कौन सा था? आप मनोर आज आपको नया कानून जारी करना होगा, आपको हुक्म देना होगा कि सुप्रा के खिलाफ पर्चा काटा जाए। अगर आज आपने इंसाफ ना किया मनोर तो कयामत के रोज आपका गिरेबान होगा और इस मुल्क के करोड़ों गरीबों का हाथ। अदालत मुल्जिम जहांगीर को रिहा करती है और हुक्म देती है कि सुप्रा और उसके साथियों को कल अदालत में पेश किया जाए।
कोई मातम हो गया था जो हमारे जश्न में शरीक नहीं हो सके? सर, बैरिस्टर साहब ने आपको... ओ, सुन चुका हूं, सुन चुका हूं। हम अपनी मर्जी के खुद मालिक हैं। बैरिस्टर, कल अदालत में हमारा और हमारी कबीना की बीमारी का सर्टिफिकेट पेश कर दो। हैरानी की बात है, एक ही दिन में 12 आदमी कैसे बीमार हो गए? अदालत में सुप्रा और उसकी काबीना की गैरहाजिरी की वजह से अदालत ये हुक्म देती है कि कल अदालत बस्ती में लगेगी। मिस्टर सुप्रा, तुम पर इल्जाम है कि तुमने महंगाई के खिलाफ एहतजाज करने वाले निहत्ते शहरियों पर गोली चलाने का हुक्म दिया। गोली पुलिस ने गैर कानूनी जुलूस और तोड़ फोड़ करने वाले हजूम पर चलाई थी। सर, कानून किसी भूखे को असेंबली के मुअज्जज मिंबरान पर कातलाना हमले की इजाजत नहीं देता। यराना, सुप्रा ने भूख का लफ्ज सिर्फ किताबों में पढ़ा है, भूख देखी नहीं है। क्योंकि अगर इसने भूख देखी होती तो यह जरूर जानता कि इस दुनिया में जब भी इनकलाब आया उसे रोटी को तरसने वाली भूखी आवाम लेकर। तुम्हारी रोटी मैंने छीनी है? हाँ हाँ, इसने छीनी है, तुमने छीनी है रोटी। इसलिए योराना, क्योंकि ये सारे मेंबराने असेंबली इसके इशारों पर नाचने वाली कठपुतलियां हैं, इस मुल्क का असल बजट ये बनाते हैं। इसने रोटी इतनी महंगी कर दी कि गरीबों में चीखने की भी ताकत नहीं रही। सर, इसकी बागी जुबान सुन रहे हैं आप? इस बगावत की इबारत आज इस मुल्क के हर गरीब के चेहरे पर पढ़ी जा सकती है और इस बात की गवाही हम देते हैं कि तुम लोगों ने ऐसा बजट दिया है कि इज्जत और ईमानदारी से जीना मुश्किल हो गया है। आहा, सुभान अल्लाह, पागल लगे रहे, बिल्कुल सच आख्या साहब बहादुर ने। आजकल बंदा बिजली दे करंट नाल नहीं मरता, बिजली का बिल वेख के मर जाता। सुन लिया आप लोगों ने, बिजली पानी और स्वी गैस के बिल ही आज इंसान की जान निकाल लेते हैं। आखिर ऐसा बजट लाने की क्या जरूरत थी आपको? मैं बताता हूं योराना, मैं बताता हूं। ये सुप्रा 19,000 खानदानों में से एक है जो पाकिस्तान को अपनी मलकियत समझते हैं। 19,000 खानदानों में से एक है जो अंग्रेज से खान बहादुर और सर का खिताब लेते हैं। 19,000 खानदानों में से एक है जिन्होंने 47 में प्यारे पाकिस्तान की मुखालफत की, लेकिन आजादी के करोड़ों मतवालों के सामने इनका कोई वार न चल सका। योराना, अगर खुदा ने ख्वास्ता 13 अगस्त 1947 को कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना वफात पा जाते तो 14 अगस्त को ये पाकिस्तान न बनने देते। ये जो अंग्रेज और हिंदुओं के पिट्ठू योराना, कल अवाम ये समझती थी कि ये लोग मुल्क सवार रहे, लेकिन आज अवाम ये समझ गई कि ये मुल्क को खा रहे। वर्ल्ड बैंक के कर्ज ये खाते हैं और इन्हें वापस करने के लिए हम गरीब लोग अपना खून चलाते हैं। गरीब आदमी अपने घर की दो किस्तें अदा ना करे तो उसकी कुर्की क्यों लेना जाते हैं? ये बैंकों के अरबों रुपए खा कर भी दलदलाते फिरते हैं। ये आज के दौर के यजीद है माय लॉर्ड, ये 1,000 खानदान अगर कौम का लूटा हुआ पैसा वापस कर दें तो 10 साल तक कोई टैक्स नहीं लगेगा। ये सियासी लुटेरे उस मुल्क के अलिस्बत की औलाद है जिसके मुल्क में गंदम का कैद पड़ा। उसने अपने मुल्क की आवाम से कहा कि जाओ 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 गंदम से बने केक खाओ। मिलोट अत हो गई है, आपने सरेआम इन भूखों के मजमे में मुअज्जज असेंबली के अराकीन को बुलाकर इनकी तौहीन की है। शायद आप भी असेंबली की कुर्सी की ताकत को नहीं समझते। कुर्सी सबसे बड़ी एक ही है जो अर्श मोहल्ला पर है और जिस पर खालिक कायनात बैठा, हम छोटी बड़ी कुर्सियों पर बैठे लोगों को इंसाफ हुए देख रहा है और हमारा इंसाफ
हमें ये मशवरा दे रहा है कि इन बस्ती के लोगों से पूछा जाए कि वो तुम्हारे लिए क्या सजा तजवीज करते हैं। जाना, बच्चे कभी झूठ नहीं बोलते। मेरी आपसे गुजारिश है कि इनकी सजा इस बच्चे से पूछिए। बेटा बताओ इन लोगों को क्या सजा दी जाए। इनकी रोटी बंद कर दो। देखा आपने यौरान, देखा आपने खुदा का इंसाफ कि इनकी रोटी बंद कर दो। हम इस मासूम बच्चे की जान से निकले हुए खुदा के इस फैसले के सामने सर झुकाते हुए सुपरा और उसके साथियों की उस वक्त तक रोटने का हुक्म जारी करते हैं जब तक इन लोगों की समझ में भूख का मतलब अच्छी तरह ना आ जाए। जस्टिस चौधरी, जस्टिस चौधरी, जस्टिस चौधरी, जस्टिस चौधरी जिंदाबाद, जस्टिस चौधरी जिंदाबाद। देखो हवा ही खाकर हम पर ही भौंक रहे हैं, इन्हें समझाओ खामोशी इख्तियार करें वरना इन्हें इंसान की मौत मार दिया जाएगा। क्या जस्टिस चौधरी, क्या उसका फैसला? उसने हमारी रोटी बंद की थी, हमें भूख का एहसास दिलाया था, हमें खुदा ने मनो सलवा हमारे जैसे सरमायादारों और हमारे कुत्तों के लिए उतारा है। हमारे कुत्तों के लिए शराब, हमारे लिए शराब। आओ हम सब मिलकर मनो सलवा खाएं, आए आइए मेरे साथ। सच्चे और ईमान वाले मुंसिफों के फैसले खुदा के फैसले होते हैं और जस्टिस चौधरी का फैसला ना मानने वाले की सजा सिर्फ मौत है। कौन सा जस्टिस जिसके अनोखे फैसले को इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत ने मुअत्तल कर दिया है और उसका इलाज करने के लिए उसे पागलखाने भेज दिया है। पागलखाने मैं जानता था सुपरा के तेरे हाथ बहुत लंबे हैं, तू ऐसा ही करेगा। हमें भूख का मतलब समझाने वाले हमारे दस्तरखान पर आने वाले कुछ मेहमानों को बारूद की डिश भी खिलाई जाती है। कोनियों के कुछ निवाले मेरे पास भी हैं डैडी, अगर आप हुक्म करें तो आपकी खोपड़ी की प्लेट में सजा दूं। नादिया, ये मत भूलो कि जंगीर हमारा दुश्मन और तुम हमारी बेटी हो। डैडी, जब से मैं जवान हुई हूँ मुझे अपनी वल्दियत पर शक पड़ता है। जिस महल की एक एक ईंट में किसी गरीब का लहू शामिल हो, नहीं रहना मुझे ऐसे मकबरे में। और ये भी याद रखिएगा कि दुश्मन मेरे ताया का बेटा है। अपने आदमियों से कहो कि बंदूकें फेंक दे। फेंक दो। माँ जी, छू लेने दीजिए मुझे इन कदमों की जन्नत को। शायद
सारी जिंदगी हराम की दौलत में जलने वाली जिंदगी को चैन आ जाए। बेटी, माँ जी, शायद वो माँ आप ही हैं जिसने लोगों के घरों को अंधेरों से बचाने के लिए अपने ही हाथों अपने बेटे को कुर्बान कर दिया। मेरी भी एक सौतेली माँ है, मेरे बाप की दूसरी बीवी, जिसके कदमों के नीचे जलने वाली दोजक से शायद दोजक की आग भी पनाह मांगती हो। अब आई हूं तो पलट कर वापस नहीं जाऊंगी माँ जी। लेकिन बेटी, मैं तुम्हें यहां किस हैसियत में रखूं? अपनी बहू की हैसियत से, और फिर आप मेरी ताई भी तो हैं, जिस होनी रिश्ते के दरमियान मेरे बाप ने आसमान से भी ऊंची दौलत की दीवार खड़ी कर दी है। सोच रही हूं तुम्हें पहले बहू कहूं या बेटी। गरीबों से उनका रिस्क छीनने वाले सरमायादारों की बेटियां जब गरीबों की बहुएं बनकर आएंगी, बच्चों की कतारें लगाएंगी, मुफलिसी से जंग करने वाले जवान उनके दामाद बनेंगे, तो अमीर गरीब के लिए रोटी का भाव एक जैसा हो जाएगा। बेटी, इनकलाब की जो पहली ईंट तूने रखी है वो हर दौलतमंद के घर में कोहराम मचा देगी। जा, मैंने तुझे अपनी बहू तस्लीम किया। माँ जी, चल गया।
नाथिया बेटी, जरा गौर से सुन लो। हमें अपनी बेटी हासिल करने के लिए शहर के सारे गरीब में मारने पड़े, तो हमें अपनी इज्जत के लिए यह सौदा महंगा नहीं है। सुप्रा, इस बस्ती में आने की कोशिश न करना, क्योंकि ये वो बस्ती है जहां माएं अपनी बेटों को हक के लिए कुर्बान कर देती हैं, और अब ये ना हो कि एक बेटी अपने बाप को मार डाले। और वैसे भी वक्त का तकाजा यही है। मफरूर, तीन मफरूर। ये क्या कर रहे हो? खुदकुशी हराम है। अगर खुदकुशी हराम है तो फिर अपने और मेरे अल्लाह से कहो वो नीचे आए और हमसे पूछे कि हम खुदकुशी क्यों करते हैं, खुदकुशी क्यों करते हैं, क्यों करते हैं। एक बात याद रखना बाबा, अल्लाह सबर करने वालों के साथ होता है। सुन बाबा, बाबा मैं आपकी बेटी को अपनी दुल्हन बनाऊंगा। तुझे समझाएं बटन मेरी चोली के, कहीं सा
ਮੇਰਾ ਤੇ ਖੱਟ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ ਮੰਜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਭਰਮਈਏ ਵਾਲਾ ਲੈ ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਮਈਆ ਗੰਜਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਫਰੈਸ਼ ਜਹਾਂਗੀਰ ਕਹਾਂ ਮਿਲੇਗਾ ਵਾਲਾ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਭਾਗ ਲੱਗੇ ਰਹਿਣ ਨੂਰ ਜਾਂ ਆਲਾ ਜੰਗੀਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਕਬਰੇ ਚ ਮਿਲੇਗਾ ਤੇ ਜੰਗੀਰ ਮੁਰਗ ਬੁਲਾਓ ਸਿਰਫ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਘੰਟਾ ਘਰ ਓਏ ਕੁੱਤੇ ਹਮਨੇ ਇਸ ਬਸਤੀ ਕੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਕਾ ਪੁੱਛਾ ਹੈ ਵੋ ਕਹਾਂ ਮਿਲੇਗਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਉਹ ਜੰਗੀਰ ਸੇ ਸੁਪਨੇ ਦੇ ਤੇਰੂ ਲੈ ਕੇ ਕਮਰੇ ਚ ਵੜਿਆ ਪਤਾ ਨੀ ਉਹ ਚੁੱਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸ਼ਕਲ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਬਾਤ ਤੋਂ ਅੱਛੀ ਕਰ ਪਤਾ ਉਹ ਕਹਾਂ ਮਿਲੇਗਾ ਹਮੇ ਉਸਕੇ ਪਾਸ ਲੈ ਚੱਲ ਭਾਜੀ ਵੈਗਨ ਕਰਾ ਲੋ ਸੁਪਰਾ ਕੇ ਕਿਰਾਏ ਕੇ ਕਾਤਿਲ ਲਗਤੇ ਹੋ ਤੁਮ ਜੋ ਖੁਦ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਇਸ ਬਸਤੀ ਸੇ ਲਿਜਾ ਨਾ ਸਕਾ ਲੇਕਿਨ ਤੁਮੇ ਤੁਮੇ ਪਾਗਲ ਕੁੱਤੇ ਕੀ ਮੌਤ ਮਾਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਭੇਜ ਦਿਆ ਆਏ ਤੋ ਹਮ ਸੁਪਰਾ ਕੇ ਲੇਕਿਨ ਤੁਮੇ ਤੁਮੇ ਪਾਗਲ ਕੁੱਤੇ ਕੀ ਮੌਤ ਮਾਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਭੇਜ ਦਿਆ ਆਏ ਤੋ ਹਮ ਸੁਪਰਾ ਕੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੀ ਲੈਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਗੈਰਤਮੰਦੋ ਕੇ ਹਾਥੋਂ ਇੱਕ ਬੇਗੈਰਤ ਕੁੱਤੇ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੇ ਖਾਤਮੇ ਕਾ ਐਲਾਨ ਹੋਗਾ ਐਸੀ ਮੌਤ ਕਾ ਜੋ ਨਾ ਕਿਸੀ ਨੇ ਦੇਖੀ ਹੋਗੀ ਔਰ ਨਾ ਹੀ ਸੁਣੀ ਹੋਗੀ جس ماں نے اپنے مجرم بیٹے کو مار کر اپنے ہاتھوں میں قتل کی لکیر سجا لی وہ ماں تیرے ہاتھوں میں ان کے قتلوں کی لکیریں نہیں دیکھ سکتی بیٹے نہیں دیکھ سکتی نہیں ماں یہ وہ کتے ہیں جو سپرا کی دولت کی ہڈی چبا کر اس بستی میں میری عزت اور غیرت چھیننے آئے ہیں باپ سے بیٹی کی بغیرتی کی انتہا واہ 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 ہتھیاروں کی طاقت سے غریبوں سے رزق چھیننے والا ایک بیوی سے اس کا شوہر چھیننا چاہتا ہے ہم صرف اتنا جانتے ہیں کہ اگر آج سپرا کے اس مجرم کو پوری بستی بھی بچانے آ جائے ہم پھر بھی ماں بیٹے کی ان لاشوں کو تابوت میں سجا کر لے جائیں گے خوش آمدید خوش آمدید آ گئے ہماری ریاست کی طاقت کے نئے جانشین وہ جانباز جو اس ملک میں ہماری طاقت کی نئی تاریخ لکھیں گے تابوتوں کی نقاب کشائی کرو سبرا اور دیکھو ہماری جانبازی کا کارنامہ دیکھتے ہی آنکھیں پتھرا جا
क्यों नहीं, नकाब कुशाई करो। कशकोल। हाँ सुप्रा, वही कशकोल जो तूने मुल्क की दौलत लूटकर गरीब अवाम के हाथ में ही नहीं बल्कि हुक्मरानों के हाथ में भी पकड़ा दिया है, कि वही कशकोल है जो हुक्मरान के हाथ में हो या अवाम के, मांगने वाले दोनों भिखारी हैं। सुप्रा, बस्ती की दलदल में दसी हुई तुम्हारी उस गरीब भाभी का बेटा है ये, जिस मुकद्दस मां का गला तू हमारे हाथों कटवाना चाहता था। तेरा ये वो खून जिसने तेरे खून को अपनी इज्जत बना लिया है, तो इसके चीटे हमारे चेहरों पर डालना चाहता था। सुन सपरा, सुन, मेरी और मेरी मां का जो मौत का सपना तूने देखा था वो तेरी आखिरी सांस तक पूरा नहीं होगा। चाहूं चाहूं तो तेरी शारख का सारा खून अभी पी जाऊं, लेकिन नहीं नहीं, वक्त जमाना और जालिम के अंजाम की तारीख लिखने वाले मोरख, तेरे गंदे खून को उन गरीबों की गंदी नालियों में बेहतर देखना चाहते हैं जिन गरीबों के खून से तूने इस महल की दीवारें खड़ी की हैं। सात दिन, सिर्फ सात दिन की मोहलत देता हूं तुझे, सात दिन के अंदर अंदर उन मुफलिसों और गरीबों की लूटी हुई दौलत उनको वापस कर दे, नहीं तो तेरे इस महल को जलाकर खाक कर दूंगा। ये कशकोल तेरे गले में डालकर तुझे इस मुल्क के शहर शहर गली गली फिराऊंगा, इसलिए कि ये जहांगीर का इंसाफ ही नहीं हम चार दरवेशों का ऐलान भी है। बेगैरती को मौत के खूनी पंजे से कौन बचाएगा, और अगर हर तरफ बेगैरती का राज हो जाता तो मैं अपनी बेटियां जिंदा जला देती, और वो वक्त आने से पहले हम तुम्हें टुकड़ों में बांट देंगे। बेगैरत, आज तेरे वजूद का कोई भी हिस्सा मुझसे बच गया तो मैं खुद खुदा से दोजख में जलने की दुआ करूंगा। Yeah!
पांचों सुपरा, आज तुम्हारे इकलौते बेटे की आखिरी हिचकी तुम्हारा इंतजार कर रही है। आज आज तुम्हें एक ऐसा कफन, ऐसा ताज दिखाना है जो आज तक किसी शहंशाह ने अपने सर पर ना सजाया हो। जल्दी पहुंचो। और मेरी कुल कैनात के वारिस मेरा लाडला बेटा, तेरे खून में लिथड़ी हुई लाश और वो भी रोटियों के कफन में। हाँ सुपरा, ये रोटी क्या देख रहे हो तुम? हमारे जिगर के टुकड़े का कातिल उसकी लाश के सामने खड़ा होकर हमारी मौत का ऐलान कर रहा है। बीजी हुई फसलें काटनी भी पड़ती हैं डैड। एक कुत्ते से भी बदतर मौत हुई है मेरे भाई की, और अब शायद आपकी बारी है। नादिया, सुप्रा, मातम करने से अगर मरने वाले में जान पड़ जाती तो इस दुनिया में कोई ना मरता। गॉड्स, बारूद की आग में एक एक को चला दो। गोली का ऑर्डर करने से पहले इतना सोच लेना कि मैं तुम सबकी खोपड़ियों को रेत के जर्रों में बांट दूंगा। और फिर रेत के उन जर्रों पर सुप्रा और काबीना का रक्स होगा। और फिर सुप्रा कहेगा अपने ही घर को आग लग गई, घर के चिराग से, और आग भी ऐसी के बुझाए ना बुझे। और सुप्रा तू जिंदगी के आखिरी सांस तक इस आग में जलता रहेगा। इंसान की इज्जत छीने ये रोटी, इंसान की गैरत छीने ये रोटी, इंसान का खून गले ये रोटी, इंसान की पैदाइश पर रोटी, इंसान की मौत पर रोटी। लेकिन आज आज ये रोटियों में डूबा हुआ कफन ये ऐलान कर रहा है कि आज के बाद किसी अमीर का बेटा दौलत के नशे में चूर किसी गरीब की इज्जत पर हाथ नहीं डालेगा। और याद रखना सुप्रा, तेरे बेटे के खून में डूबा हुआ रोटियों का ये कफन तेरा भी अंजाम होगा। सब जग सोए, हम जागे, तारों से करें बातें, चांदनी रातें।
पड़ता है। तुम जंगीर और उसके साथियों को
मौत की वादियों में धकेल दो। हम तुम्हारे सरों पर दौलत के सितारे और कदमों में हीरे जवाहरात बिखेर देंगे। सुनागर बनकर अपनी ही बस्ती में आ गए। अब तुम्हारी लाशें हम गिराएंगे और तुमसे भी ज्यादा भूखे कुत्ते तुम्हारी बोटियां नोचकर और अपनी भूख मिटाएंगे। हाँ, हम भूखे हैं इस बस्ती के कुत्तों से भी ज्यादा भूखे, और वो मजबूर जिनकी मजबूरी दो बहनों का जहेज है, वो जहेज जो इन्हें आज तक घर से रुखसत नहीं होने दे रहा। हमारी मजबूरी लाचार और बेबस बाप की दर्द आंखों को दौलत के सितारों से भरना है, जिसकी जिंदगी को गुर्बत के अंधेरा निकल गए। हमारी मजबूरी मौत के इस फंदे को अपने गले से उतारने के लिए सुप्रा के दौलत कदे पर हमने अपने जमीर बेच दिए। शायद ये भूल गए कि इस दुनिया में हर जमीर फरोश की सजा मौत है। बिल्कुल ठीक कहा तुमने जहांगीर, अब सिर्फ मौत ही इन दहशतगर्दों के जुर्म की सजा हो सकती है। तुम्हारी और इस बस्ती की मां तुम्हें हुक्म देती है कि इन दहशतगर्दों के जमीर को बारूद की आग में जला दो, जला दो। रुक जाओ बच्चों, रुक जाओ, जाओ बच्चों। बस्ती वालों, खुदा की तरफ से माँ बाप के लिए सबसे बड़ा इनाम उसकी नेक औलाद होती है, और सबसे बड़ी सजा उसकी बुरी औलाद होती है। अगर इंसाफ के लिए एक माँ अपना बेटा कुर्बान कर सकती है, तो इंसाफ के वजन को पूरा करने के लिए ये बाप कैसे पीछे रह सकता है, कैसे? बाबा, आफरीन है गुल बाबा, आफरीन है। तुमने इस बस्ती की मां के नक्शे कदम पर चलकर अपने खून से तारीख लिख दी। लो बस्ती वालों, जो इंसाफ का चिराग अपने लहू से रोशन करते हैं,
खुदा का इनाम उन्हें आखिरत में तो क्या इसी दुनिया में मिल जाता है। गुल बाबा, मैं तुम्हारी लाश पर कसम खाकर तुमसे वादा करती हूं कि बस्ती की ये मां तुम्हारी बेटियों को दुल्हन बनाकर रुख्सत जरूर करेगी, जरूर करेगी। गुल बाबा, का हिसाब होगा। अटकड़ियां हमें नहीं तुम्हें लगेंगी, डाकू राज के मानने वालों को लगेंगी। इसका फैसला वजीर आजम की खुली कचहरी में होगा। वाले देख के चल, हम भी तो पड़े हैं राहों में।
मिलो, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। सुप्रा इस मुल्क का हाकिम हो सकता है, लेकिन हमें भी इस दुनिया के हाकिम ने यह हुक्म दिया है कि इस मुल्क के गरीबों का खून पसीना इस मिल की ईंट ईंट में शामिल है, और इस जगह पर सुप्रा का कोई प्लाजा कोई शीश महल नहीं बनना चाहिए। सर, इन्हें ऑर्डर दीजिए कि हथियार फेंक दें। हथियार फेंक दो। हम पैसे के लालच में भूल गए थे। हमें माफ कर दीजिए सर, हमें सुप्रा के दरबारी डीएसपी और बैरिस्टर ने कहा था कि इस मिल पर कब्जा कर लो। उस डीएसपी और बैरिस्टर की बारी भी आ जाएगी तो बता दो अपनी ये वर्दियां, आज तुमसे ज्यादा इन वर्दियों की हमें जरूरत है। वर्दियां? ये वर्दियां सिर्फ उन जिस्मों पर सजती हैं जिनके लिए आवाम के सीनों में धड़कने वाले दिल और खमीर में जिंदा जमीर होते हैं। इन वर्दियों से बेहतर था कि तुम अपने जिंदा जिस्मों पर कफन सजा लेते। उतारो अपनी वर्दियां, उतारो। सरकार का नहीं, आपके दरबार की हिफाजत करने वाला पहरेदार हूं सुप्रा सेठ। आज ही हाई कोर्ट के बेलिफ के जरिए मिल पर कब्जा कर लूंगा। आज तेरी लाश को इस काले कफन में लिपटा देखकर इस मुल्क का कोई भी वकील अपने पेशे को गरीबों और कमजोरों को कत्ल करने वाला पेशा कभी नहीं बनाएगा। क्रीम मार्केट में डाका, हम अभी पहुंच रहे हैं। सेंचुरी मुकम्मल हो गई, कंप्लीट। बेटा, मेरा बेटा, ये क्या हो गया मेरा बेटा? पापा, जहांगीर, मेरा बेटा, मेरा बच्चा, मेरा बेटा, मेरा बच्चा। कुदरत का इंसाफ देख लिया कल्यार, तूने अपनी जिद के नशे में न जाने किस किस माँ की ममता का दिया बुझा दिया। नहीं, और आज आज कुदरत ने तेरे ही हाथों तेरे अपने बेटे के सीने में बारूद भरकर इंसाफ का तौल पूरा कर दिया।
नहीं बेटे की मौत का आंकड़ा लेकर तेरी सेंचुरी मुकम्मल हो गई। नहीं। इसे कहते हैं कुदरत का इंसाफ। I love you. I love you. जब चांदनी रात में दो दिल मिलते हैं तो एक तूफान सा उठता है। इश्क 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 बिना क्या जीना यारो।
उन जान निसारों जांबाजों और वफादारों के बारे जिन्होंने अपने मुल्क की मोहब्बत में हम पर अपनी नफरत के ऐसे दी बसाए के सुप्रा का फराद जैसा कलेजा पास पास हो गया। कौन हो तुम? वतन से इश्क करने वाले एक वतन परस्त वतनी का बाप और मैं उस वतन परस्त बेटे की माँ। तुम कौन हो? कायदे आजम मोहम्मद अली जिना से इश्क करने वाले परवाने जिना आजम की माँ। हमें शहादत बख्शो सुप्रा शहादत। जन्नत की हूरे हाथ फैलाए हमें अपनी तरफ बुला रही हैं और ये बाप अपने फर्ज से पीछे नहीं हटेगा। आज ये माँ अपने हीरे बेटे पर कुर्बान हो जाएगी। आज हम जिनाए आजम पर कुर्बान हो जाएंगे। सुप्रा मैं और रोटी के लिए तरसने वाला मेरा ये गुंबा तुम्हारे बागी का कुछ लगता है। सुनो सुप्रा जमीन के फर्श को तुमने अपनी नाजायज ताकत से हम जैसे गरीबों के लिए दोजख बना रखा है लेकिन अल्लाह के अर्श पर तुम जैसे फिरौन को दोजख और हम जैसे मजलूमों को जन्नत जरूर मिलेगी जरूर मिलेगी। साथियों हमारे दुश्मन जहांगीर का कोई जान से प्यारा नजर नहीं आ रहा। सरकार हम जहांगीर के घर का कोई चिराग नहीं ला सके। वहां हमें ही जाना होगा। पहले खून की नदियां तो पहचाने दो। इनकी लाशों को बाहर फेंक दो। यार ये है उस जहांगीर का भाई जिसने तेरे ही हाथों से तेरे बेटे का खून करवा दिया। तो फिर आज मैं इसका बहाल करूंगा सुप्रा। मेरी सजा से पनाह मांगकर ये मौत मांगेगा। मौत मार दीजिएगा जरूर मार दीजिएगा अंकल। मैं मौत से नहीं डरता पर मुझे मेरे इम्तिहान का आखिरी पेपर दे लेने दे। जिंदगी के इम्तिहान में सबसे मुश्किल पर्चा मौत का पर्चा हल करना होता है बेटे और आज मैं तुम्हें इस पर्चे में इतने नंबर दूंगा कि तुम्हारा भाई जहांगीर इन नंबरों की गिनती नहीं कर सकेगा। ठहरो करिया तुम्हारे दिल के जख्म का मरहम तो हमने तुम्हें दे दिया है। अब देखोगे नहीं कि हमारे जुल्म की हकूमत के गुलाम सरमायादारों की पुलिस फोर्स हमारे दिल में जवान बेटे की मौत का घाव भरने के लिए
कौन सी मरहम ला रहे हैं? मुझे 7 दिन का चैलेंज करने वालों का अंजाम देखो, मैंने उन्हें कैसे गुलाम बनाया है। फैजल मेरे भाई, छोड़ दो इसे, छोड़ दो इसे, आज इसका इम्तिहान है। दुआ करो सुप्रा की लंबी जिंदगी के लिए, जिसने आज तुम्हारी आंखों को यह मंजर दिखाना है कि तुम्हारा भाई जिंदगी की इस क्लासरूम में कितनी मेहनत से पर्चा हल करता है। सिपाहियों, इसे छोड़ दो, आराम करो, वरना आज ये इतना कब्रिस्तान बन जाएगा। रुक जाओ, हटो इसे, हट जाओ, आराम करो। इस हम का नाम लिया तो एक कब्र से मुझे अपने बेटे की चीख सुनाई दी। वो चीख चीख कर कह रहा था, इसे कुछ ना कहो अबू, इससे मेरा बदला मत लो, मैं इसे कुछ नहीं कहूंगा, मैं इसे इसके घर तक छोड़ कर आऊंगा। आओ बेटा, मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ कर आऊं। फैसल, फैसल, फैसल मेरे बेटे, ये तुम्हें क्या हो गया है बेटे? माँ, मेरे भाई, तेरी जवानी को किसका कहर निकल गया? उस सुप्रा का कहर जहांगीर, जिसके जुर्म ने हमारे घरों में खून की होली खेली। इस महकते हुए फूल की पत्तियां नोचकर इसने अपने जुल्म की हदें पार कर दी हैं, और अब सुप्रा को उसके जुल्म की आग में जलना होगा। ले जा इस बुढ़िया को। मां, कश्कोल, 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 किसी गंदी नाली के कीड़ों मकौड़ों, चीलों और गिद्धों की बची खुची खुराक खाकर इस जमीन पर सह सह कर सांस लेने वालों गरीबों, तुमने मेरे बेटे को लहू का गुसल देकर उसे रोटियों का कफन पहनाया था। हाँ, देख लो, मैंने अपने भतीजे और अपने खून के रिश्ते का फर्ज अदा करने के लिए इन रोटी पकाने वाले तंदूरों में इन गरीबों की मौत का राशन लेकर आया हूं। इस बस्ती के इंसानों में
बारूद की रोटी बांटने के लिए आया हूँ। छीन लो इस बस्ती की मांओ से इसके लाल, छीन लो। सुप्रा, तुम्हारा ये जुल्म तुम्हारे निजाम के बागियों का रास्ता नहीं रोक सकता, इसलिए कि जुल्म और बेइंसाफी के खिलाफ लड़ने वालों की बगावत हमेशा इंकलाब कहलाती है। वो इंकलाब जिसकी ताकत ने तुम्हारी आसमान को छूने वाली इमारत को जमीन बोस कर दिया है। और गरीब कौम के इन इंकलाबियों ने एक दिन अपने इंकलाब से बारी बारी तुम्हारी ऐसी लाखों इमारतें सफाए हस्ती से मिटा देनी है। इंकलाब इंकलाब इंकलाब, कैसा इंकलाब? इस दुनिया के गरीब क्या लाएंगे? इंकलाब जो कमीने और नीच सिर्फ एक रोटी के लिए अपनी जवान बेटियां बहने और बीवियां बागी सरों की फसल तैयार की है। हाँ, बागी सरों की। मत चीखो, दिमाग की शरियान बड़ी बदलिहाज होती है। जरा सा वजन पड़ने से टूट जाती है। मेरे अल्लाह, तू रहमते करने वाला रहीम है, तू गफूर रहीम है मेरे मालिक। आज आज इस माँ की लाज रख ले मेरे मौला, लाज रख ले मेरे मालिक, लाज रख ले। दहशतगर्दी के नाम पर गरीब मुल्कों को खंडरात बना देने वालों, हर चीज पर कब्जा कर लेते हो। तेल के कुओं पर कब्जा, रोटी पर कब्जा, कब्जे पर कब्जा। इस उम्मत में ऐसी हस्तियां भी हैं जो चाहते और जोश में आते तो जरा सी जुम्बिश से हर दुश्मन को सफ़े हस्ती से मिटा देते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि आज मुसलमान दुनिया में हर जंग हार रहा है। क्यों क्यों? सिर्फ इसलिए कि हम सिर्फ कलमा गो हैं, अंदर से मुनाफिक हो चुके हैं, मुनाफिक हो चुके हैं। यह है गरीबों की रोटी का दुश्मन असला। गरीबों की रोटी का दुश्मन असला। गरीबों की रोटी का दुश्मन असला। सुपर पावर और उसके नुमाइंदों, अगर गरीब मुल्कों से दहशतगर्दी खत्म करना चाहते हो तो गरीब मुल्कों की भूख मिटा दो, दहशतगर्दी खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। हमें सरमायादार से माफी दिला दो।
सलाम जादे। बोल बोल गरीब जिंदाबाद, बोल गरीब जिंदाबाद, बोल बोल गरीब जिंदाबाद। गरीब जिंदाबाद, गरीब का बाप जिंदाबाद, गरीब का दादा जिंदाबाद। हुसैन का वास्ता पानी दे दो, दे दो पानी। देख देख तू मर भी रहा है लेकिन गरीब फिर भी वफा कर रहा है। देख पापा, रोटी गोली और सरकार की कुर्सी पर बैठकर राज करने वालों, गरीबों पर जुल्म करना छोड़ दो।